अस्सलाम वालेकुम जी उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे आज मैं एक छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ एक छोटा सा स्नीक पिक दूँगा अपनी लाइफ के बारे में आ, मेरे दोस्तों को और फैमिली मेम्बर्स को तो ऑबियसली पता है इस चीज़ का लेकिन बहुत सारे लोगों को शायद ना पता कि मैं हेमोफीलिया को हेमोफीलिया है मुझे और उस सिलसिले में मुझे टाइम टू टाइम ट्रीटमेंट लेना पड़ता है उस सिलसिले में मैं जा रहा था यहाँ एक हेमोफीलिया फाउंडेशन है फाउंडेशन अपनीफीलिया जो है वो मुझे प्रिस्क्रिप्शन देता है वो प्रिस्क्रिप्शन जो है वो मैं लेके अपने इंश्योरेंस के पास जाता हूँ और इंश्योरेंस वाले जो है ना मुझे अपनी मेडिसन्स देते हैं पाकिस्तान में मैं जब इलाज करवाता था अपना तो मेरा फातमी से मुझे प्लासा मिल जाता था या हुसैनी ब्लड बैंक से इन दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया लोगों ने काफ़ी जानें बचाई हैं फाति और हुसैनी ब्लड बैंक वालों ने ये मैं दिखाऊंगा आपको कि किस तरह मैं यहाँ जाता हूँ यहाँ पे फाउंडेशन ऑफ हेमूफी के पास इसे स्पेनिश इस में कहते हैं ला मफीलिया बहुत सारे लोगों को नहीं पता ही क्या है, है, है। गूगल भी कर सकते हैं अपने का शॉर्ट सॉरी तो यही है कि लीडिंग डिसऑर्डर कोई ब्लड में फैक्टर नहीं होता तो तो जैसे अगर कोई इंजरी हो जाए तो उससे ब्लीडिंग स्टॉप होने में थोड़ा सा मुफ्लाट होता है उसके लिए कि हमें क्लॉटिंग फैक्टर जो होता है उसे कहते हैं क्लॉटिंग फैक्टर को लगाना पड़ता है टाइम टू टाइम कभी कोई इंजरी हो अब तो काफ़ी अच्छा इलाज हो गया है जब हम छोटे थे तो उसमें इतना अच्छा इलाज नहीं था मोस्टली हमें ब्लड ट्रांसफ्यूजन ही होता था उसकी वजह से तो बच्चे जो है आजकल के बच्चे जो है वो बड़ी बहुत ही नॉर्मल में जाते हैं सर तो मैं इसके बारे में टाइम टू टाइम टाँग बताता रहूँगा अपने आने वाली वीडियोस में भी और यही वजह है मेरी जो है मोस्टली uh, जो है वो ग्रोथ ना करने की क्योंकि जहाँ भी मैं जाता हूँ या कहीं भी मुझे कोई भी काम करना होता है तो ये मेरे जहन में मुझे रखना पड़ता है तो अपनी ये चीज़ अपनी इस डिसेबिलिटी भी नहीं कहूँगा लेकिन एक रिस्ट्रिक्शन रहती है एक कि कहीं जाना है जैसे आप एक नॉर्मल बंदा है वो उठ के कहीं भी चला जाए अगर उसे दिल करे वो हाइकिंग पे चला जाएगा कहीं चला जाएगा मैं ऐसा नहीं कर सकता मुझे दस दफ़ा सोचना पड़ता है इस चीज़ में इसीलिए मेरी वीडियोस जो हैं आपने देखा होगा कि इतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं होती एक जैसे आम बंदा होता है वो हिलता जुलता है चलता फिरता नज़र आता है मेरे चलने फिरने में भी थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन है क्योंकि मेरी जो ये इसने इफेक्ट किया है मुझे मेरी नीज में तो मेरे चलने फिरने में भी रिस्ट्रिक्शन है इसीलिए चलने फिरने का भी बड़ा वो है काफ़ी लोग कहते थे यार बाहर हो बनाओ अच्छी वीडियोस बनेगी लेकिन मेरा दिल नहीं मानता था क्योंकि जब आप इस तरह से रिस्ट्रिक्टेड हो तो फिर मज़ा नहीं आता जैसे मैं हाइकिंग नहीं कर सकता कहीं ऐसी जगह नहीं जा सकता ऑफ रोडिंग नहीं कर सकता साइकिलिंग नहीं कर सकता मोटरसाइकिल मोटरसाइकिलिंग नहीं कर सकता क्योंकि इसमें इंजरी का खदशा होता है मुझे थोड़ी सी इंजरी भी है मेरे लिए लाइफ एंड डेथ का मसला बन सकती है तो ये सारी रिस्ट्रिक्शंस मद्देनज़र रखते हुए जो है ना मैं अपनी सारी जो है ना अपनी लाइफ को इस तरह जीता हूँ कि कम से कम मैं जो हूँ इसीलिए मैं जब पाकिस्तान में भी था वहाँ भी मैं रिस्ट्रिक्टेड था पाकिस्तान में भी मैं कराची के अलावा कराची और शिकारपुर के अलावा मैं और कहीं जा ही नहीं सकता था क्योंकि मुझे मेडिसन्स अवेलेबल ही नहीं थी यहाँ आके मेडिसन्स मेरी अवेलेबल हैं मुझे घर पे आके मिल जाती है मेडिसन्स लेकिन उन मेडिसन्स को मिल जाना भी फिर एक तरह से फिर मेरे लिए रिस्ट्रिक्शन ही हो गई कि अब मैं जो है ये मुल्क नहीं छोड़ सकता जैसे मैं टिकट कटा के इंग्लैंड नहीं जा सकता सीधा मुंह उठा के क्यों क्योंकि मुझे सोचना पड़ेगा कि यार मेरा इलाज कोई मसला हो जाए तो फिर वहाँ तो मुझे पूरी लंबी एक प्लानिंग करनी पड़ती है बस ये है ये रिस्ट्रिक्शन जो है ना मुझे कभी कभार बहुत ही परेशान करती है तो देखो तो यार काश में थोड़ा सा सही होता है रिस्ट्रिक्टेड नहीं होता अपने इसमें तो कुछ ज़्यादा अचीव करता लेकिन खैर जो है वो उसको मैं चेंज नहीं कर सकता बस से मैं उतर चुका हूँ अभी एक, एक ब्लॉक दो ब्लॉक का रास्ता है दोस्त मुझे कहते थे कि यार बनाओ लेकिन मैं हमेशा ही सोचता था यार क्या मैं बनाऊँ फिर मैंने एक दिन सोचा बैठ के मैंने कहा यार इस तरह तो मैं कुछ भी नहीं कर सकूंगा अगर मैंने कुछ भी नहीं किया तो मैं कुछ भी नहीं कर सकूँगा ट्राई करने के बाद पता लगेगा कि आपको सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी लेकिन अगर आप ट्राई नहीं करेंगे तो कभी भी सक्सेस नहीं मिल सकती आप ये है जी फुलदासी ने लाई मुफी यहाँ से मैं आता हूँ महीने में एक दफा प्रिस्क्रिप्शन दे देते हैं हैं और वो प्रिस्क्रिप्शन मैं जो इंश्योरेंस इंश्योरेंस के पास चला जाता हूं। आ, वाले मुझे घर पे भेज देते हैं। इतना सा यहाँ पे काम होता है Yeah. मैंने सोचा मैं कुछ अगर तो नहीं कर सकूंगा तो तो कुछ भी नहीं कर सकूंगा तो मैंने छोटे छोटे व्लॉग बनाना शुरू कर दिए छोटी छोटी वीडियोस बनाना शुरू कर दिए इस तरह करते करते यहाँ पहुँचे और थैंक यू वेरी मच मेरे 400 सब्सक्राइबर हो गए मैंने सोचा नहीं था इतनी जल्दी 400 सब्सक्राइबर होंगे मुझे लग रहा था कि एक दो तो साल लग जाएंगे चलो जी अब मुझे नीचे जाना है डॉक्टर के पास चलो जी यहाँ पे काम हो गया चलो यहाँ काम हो गया अब यहाँ से जो मुझे प्रेस्क्रिप्शन है इन्होंने पहले होता ये था कि मुझे इंश्योरेंस के ऑफिस जाना पड़ता था और वहाँ ये प्रेस्क्रिप्शन देनी पड़ती थी लेकिन पेंडेमिक का सबसे जो बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि जो काम रिमोट हो सकते हैं वो अभी तक रिमोट हो रहे हैं हालांकि ऑफिस खुल गए अभी भी मैं जो हूँ इसको ईमेल कर दूँ और ये दवाइयाँ मेरे घर पर पहुँच जाएंगी बस तो ये थोड़ा सा फ़ायदा हुआ है पेंडेमिक का वैसे। चले उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी मैंने अपने लाइफ के बारे में शेयर किया है थोड़ा सा आसान नहीं होता शेयर करना लेकिन मैंने कहा कि करना चाहिए मुझे इस तरह की बातें भी शेयर करनी चाहिए क्योंकि जब आप इस तरह व्लॉग्स बनाते हो तो लोगों को पता होना चाहिए कि आ, कि अगला बंदा किस स्टेट ऑफ माइंड में है या किस उससे वो गुजर रहा है खैर तो जहाँ भी रहिए खुश रहिए इसके साथ ही मैं कहूँगा कि गुड बाय नमस्ते सलाम सतरीकाल आर्यो चाओ सबको और मिलते हैं अगली वीडियो में काला